everyone, and welcome to KYE Interactive. I am your host, Trupta Kolgad Nadkarni. On this digital platform, we speak with entrepreneurs from so many different fields, and they tell us why they chose not to be stuck in the 9-to-5, but you know, they wanted to come back and do something different. They wanted to follow their passion. They wanted to follow their heart. So today's interview has been powered by Mandar Datar, or MD Investments, your one-stop solution to all your financial needs, investments, and all kinds of insurance, including industrial insurance. Do contact him to find out more. So my guest today is Karthik Bhatt, who hails from the beautiful region of Kausani, Uttarakhand, which is a famous hill station with a gorgeous Himalayas in the backdrop and large tea gardens. He's the founder and owner of Pahadwala, where the aim is to bring the products directly from the locals, from the Himalayas, to the customers. With his 20 plus products, you know, he's selling them online and offline right now, Karthik plans to increase the production capacity, and this will help generate good economy in the region, as well as help with migration reduction and the unemployment problem. His journey has been long and hard, and it's an ongoing journey, but it's a very inspiring one. So we're going to find out more. Hum aur baat karenge Karthik se. So hi Karthik, and welcome to the KYE platform. Kaise ho aap? Hi, main bahut acha hoon, and first of all, I would like to thank to KYE for inviting me on their platform so that I can share my thoughts with the youth as well as with all the entrepreneurs who are going to make their life in this business. Absolutely. So that will help a lot of people, and I will also share about what problem I had faced and what can be the solution for these things. Absolutely. It's our pleasure to have you here, Karthik. And that's what hume aapki journey ke bare mein sunna hai, because you know, it's been a long one. So please share with us how you started and how the idea of Pahadwala came along. Please aapki journey share kijiye hamare saath. First of all, I am from a village that named Kausani, and that is in Bageshwar district of Uttarakhand. That is surrounded by the mighty Himalayas. So I was born around the nature. मैं बिल्कुल nature के आसपास बिल्कुल मेरे को ऐसा था कि बचपन से हमेशा nature से प्यार रहा है. So whenever I thought of doing something, I thought that I will just do something for the nature, and the thing will also be related to the nature. So I choose Pahadwala कि मैं पहाड़ के लिए काम करूँगा और पहाड़ की चीजों को बाहर के लोगों तक पहुंचाऊंगा, या फिर एवरी इंटरेस्टेड पर्सन तक पहुंचाऊंगा, क्योंकि अभी भी मैं अर्बन एरियाज में भी डील करता हूं, और इवन आई डू इवन वर्क इन रूरल एरियाज. तो इंडिया पोस्ट, तो ये जर्नी वहीं से शुरू होती है कि मेरी प्राइमरी एजुकेशन हुई थी, तो मैं अपने ग्रैंडफादर के साथ स्कूल जाया करता था, जो कि मेरे घर से 3 किलोमीटर अपहिल था, ऊपर था, चढ़ाई की तरफ था. तो हम जाते जाते रास्ते में काफी कुछ चीजें उनसे सीखते हुए जाते थे. They keep telling us about the Himalayas, the herbs, and the various things he had seen in his life. And also, he also suggests us that ki tumko bhi kuch na kuch karna hai is jagah ke liye aage jaake. Kuch bhi achha banoge, lekin apni jagah ko kabhi nahi bhulna hai. To wo cheeze wahi se hamare andar aati gayi. Main aur mere bhai ke andar, he is major in Indian Army. Aur unko bhi bahut zyada lagav hai. Aur wo bhi unko bahut zyada support karte hain is cheez ke liye. Aur उनको भी बहुत ज्यादा लगाव है इन चीजों से. तो हम दोनों के एक अच्छी बॉन्डिंग थी, और हमारे रिलेटिव्स भी ऐसे थे, हमारे कजिन लोग भी, जो हमेशा फोकस थे नेचर की तरफ. तो भले ही वो आज मेट्रोपॉलिटन सिटीज में रहते हैं, अच्छी कंपनीज में जॉब करते हैं, बस देयर हार्ट इज स्टिल लिविंग इन द हिमालयस. तो यहाँ इन चीजों से बड़ी पावर मिलती है मेरे को. तो उसके बाद मैंने अपनी स्कूल लाइफ जो है, मैंने 9th के बाद जवाहर नवोदय विद्यालय होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ. तो 9th से 12th तक मैंने वहां पर पढ़ाई करी. Then I did B.Tech in Mechanical Engineering from Delhi. उसके बाद फिर 2016 में मेरी B.Tech complete हुई. तो उसके बाद मैंने ये प्लान बना लिया था कि नहीं, मेरे को इस सेक्टर में नहीं जाना है, मेरे को वापस अपने गांव जाना है, क्योंकि एक बार इंजीनियरिंग की फील्ड में चला गया तो मैं अपनी जगह से दूर हो जाऊंगा. बिकॉज देर इज नो एम्प्लॉयमेंट अबाउट इंजीनियरिंग इन माई रीजन, स्पेशली इन माई रीजन, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का कोई यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट नहीं है. तो फिर मैं फिर वापस आया. तो उसके बाद वापस आने के बाद मेरे घर वालों ने मुझे बोला कि यू शुड एटलीस्ट ट्राई फॉर सम एडमिनिस्ट्रेटिव जॉब, बिकॉज ये जॉब्स ऐसी होती है कि आपके पास पावर होती है और आप चेंजेस ला सकते हैं गांव वगैरह में या फिर कुछ जगहों में. तो फिर मैंने यूपीएससी की तैयारी करी, यूपीएससी प्लस पीसीएस की तैयारी, प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज.
तो उसी पढ़ाई के टाइम पे मुझे जानने को मिला, क्योंकि स्कूलिंग के टाइम पे हमारी एजुकेशनल जो पॉलिसी है उसका ड्रॉबैक ये है कि हम अपने समाज के बारे में जान नहीं पाते हैं एक्टिवली, हम केवल किताबों में पढ़ते हैं और मार्क्स के लिए उसे पढ़ पाते हैं, लेकिन हम प्रैक्टिकली उसको नहीं जान पाते हैं। तो जब हम इस यूपीएससी की पढ़ाई या फिर प्रोविंशियल सिविल सर्विसेज का जो सिलेबस है वो बहुत हद तक गांव से रिलेटेड है, हिस्ट्री से, हमारी ज्योग्राफी से, इवन इट इज रिलेटेड विद द इकोनॉमी ऑफ विलेजेस, इवन द अर्बन इकोनॉमी, फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड वेरियस अदर थिंग्स। सो उसको पढ़ते पढ़ते एक एनलाइटनमेंट हुआ दिमाग में, अच्छी एक नॉलेज आई है, तो अब इसको यूज करना चाहिए कहीं ना कहीं। क्योंकि मैं हमेशा ही कहता हूँ कि ये जरूरी नहीं है कि हम एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो हम तभी सोशल वर्क करें या फिर हम ऐसे इनिशिएटिव उठाएं। इवन अगर हमारे पास गवर्नमेंट जॉब नहीं है, हमारे एग्जाम्स नहीं निकलते हैं, हम तब भी ट्राई कर सकते हैं। वी कैन क्रिएट एम्प्लॉयमेंट, वी कैन डू सोशल वर्क इन विलेजेस, वी कैन अपलिफ्ट द रूरल लाइफ इवन एज वेल एज द अर्बन लाइफ ऑल्सो। तो हमारे अगर थॉट्स अच्छे हैं तो हम उन चीजों को ला सकते हैं, हम चेंजेस को ला सकते हैं। तो फिर पढ़ाई के टाइम पे कब सारी चीजें जानने का मुझे लगा कि यार एग्जाम तो जब भी आएगा, क्योंकि लकीली मैं ये कहूंगा कि पहले तो खराब लगता था, लेकिन लकीली मेरा टीसीएस का एग्जाम पिछले 5 ईयर्स से आया नहीं अभी तक, तो मुझको टाइम मिल गया कुछ सोचने का। तो मुझे टाइम मिल गया सोचने का कि मैं प्रैक्टिकली भी कुछ इन चीजों को कर सकता हूँ, क्योंकि कोचिंग वगैरह मेरी खत्म हो चुकी थी और काफी कुछ सिलेबस मैं ऑलरेडी कवर कर चुका था। तो आई वाज जस्ट रिवाइजिंग दोस थिंग्स, तो आई थॉट कि अब चल के देखा जाए कि जो मैंने बुक में पढ़ा हुआ है कि देयर इज अ ग्लेशियर एंड देयर इज अ विलेज एंड द रूरल लाइफ इज वेरी हार्ड। सो आई थॉट आई हैव टू गो दैट एंड हैव टू फील दैट प्रैक्टिकली। सो मैं गया, मैंने देखा कि रियली मैं लाइफ कितनी मुश्किल है, उनसे पूछा कि आप लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्यों नहीं है, तो उनकी प्रॉब्लम प्रैक्टिकली जानने को मिलेगी, कितना मुश्किल है वहां से सामान को लेके कस्टमर तक पहुंचाना। एंड आई सॉ दैट द एथिक्स ऑफ दोस पीपल वर वेरी गुड, दे वर ग्रोइंग एवरीथिंग ऑर्गेनिकली, वो अपने लिए ही अपनी केवल नीड्स के लिए उगा रहे थे और जो भी एक्सेस होता था बस उसी चीज को बाहर तक ले जाने की सोचते थे, और वो कोई भी बेचने के मूड से कोई नहीं उगाता था। तो द एथिक्स वर वेरी गुड, द क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट्स वर वेरी गुड। सो आई वॉज वेरी इंप्रेस अबाउट दैट कि यार इतनी अच्छी चीजें हैं और फिर भी ये लोगों तक क्यों नहीं पहुंच पा रही है, और अगर ये पहुंचेंगी तो इन लोगों को भी कुछ मिल सकता है, मुझे भी एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, इनको भी मिलेगा, और जो कस्टमर है उसकी नीड भी यही है कि दे वांट अ क्वालिटी थिंग्स, ए थिंग दैट इज ग्रोन बाय इन एथिकल वेज इन ऑर्गेनिक वे, तो उनको भी ये चाहिए, तो वो चीज उन तक पहुंच सकती थी। तो मैंने सोचा कि मैं एक मीडियम बन सकता हूँ और मैं खुद के फार्म को भी, जो मेरे फादर 2003 से सेम काम को कर रहे थे, वो भी बहुत रिग्रेसली मैं देखता था कि बहुत एथिकली हर चीज को उगाते थे और पूरी ऑनेस्टी के साथ, तो उनकी ऑनेस्टी से हमको हमेशा सीखने को भी मिला था। पर देर वॉज अ सॉरो इन माई माइंड कि यार मेरे फादर इतने साल से लगे हुए हैं लेकिन फिर भी उनको एक अच्छी मार्केट नहीं मिल पाती, बिकॉज देर इज अ ड्रॉबैक ऑफ द हिल्स दैट द हिली रीजन्स, इवन द शॉपकीपर्स और द फेमस स्टोर्स ऑफ द हिल्स आर डिपेंडेंट ऑन द टूरिस्ट सीजन, बिकॉज देर आर सर्टेन सीजन्स ऑफ टूरिस्ट, लाइक द टूरिस्ट डोंट कम इन द हार्श विंटर, दे डोंट कम in during the heavy rainy season because there is a lot of cloud burst and flood also, so people avoid these types of season. So there is a particular season of tourists and people are dependent on this tourist season. So I thought that I have to pick up those products and I will deliver to the doorsteps of those customer who wanted these products. So maine socha ki bas mere ko pahunchana hai kisi bhi tarike se, to maine apne father se pucha ki in cheezon ke bare mein इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना शुरू करी कि ये कैसे होती हैं, किस तरीके से उगाया जा सकता है। फिर मैंने रिसर्च करी 2-3 मंथ ऑन द वेरियस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स ऑन कि कैसे पैकेजिंग होती है, व्हाट इज द गुड पैकेजिंग, व्हाट आर द थिंग्स दैट कैन एनहांस द वैल्यू ऑफ अ प्रोडक्ट। लाइक मैंने पढ़ाई के टाइम पे पढ़ा था कि फूड प्रोसेसिंग इज सच अ थिंग दैट कैन इंक्रीज द वैल्यू ऑफ अ प्रोडक्ट बाय 2 or 3 times। आई थॉट ऑफ डूइंग ऑन फूड प्रोसेसिंग थिंग्स, लाइक वी हैव अ फ्रूट ऑफ प्लम और वी हैव अ fruit of apricot, so I don't want to sell only the apricot or plum to direct to the customer. I do like to make a jam of it or make a squash of it, and I will like to sell that thing to the market because that is called food processing. That how can we process that thing so that it can survive throughout the year in the market. So मैंने उस पे काम करना शुरू किया और वो चीज के रिजल्ट काफी अच्छा आना शुरू हुए कि जब मैंने ज्वाइन किया 2019 में मैंने फर्स्ट टाइम इसकी रिसर्च शुरू करी और 2-3 मंथ तक मैं देखता रहा। फिर मैंने ट्रायल के बेसिस पे अपने पार्सल्स भेजना शुरू किए कि कस्टमर्स का क्या रिस्पांस है, और बहुत अच्छा रिस्पांस था कि लोगों ने बहुत अप्रिशिएशन दिया एंड दे जस्ट शेयर्ड दीज थिंग्स विद देयर फ्रेंड्स, देयर कलीग, देयर रिलेटिव्स,
और फिर वहां से भी ऑर्डर्स आना शुरू हुए, तो फिर मैंने भी अपना पैकेजिंग मटेरियल जो है वो इम्प्रूव करना शुरू किया, मशीन सेट करना शुरू की, लेकिन प्रोडक्शन के मामले में हम अभी भी थोड़ा कम है, बिकॉज वी वॉन्ट दैट, वी जस्ट वॉन्ट टू गिव ओनली द क्वालिटी प्रोडक्ट, तो उस पर हम बहुत बारीकी से चलना चाहते हैं कि हमारी क्वालिटी पे कोई भी असर ना आए, प्रोडक्शन भले ही शुरुआत में कम रहे लेकिन प्रोडक्शन को बढ़ाते हुए हम क्वालिटी को भी पैरेलल लेके जाएं, तभी वो चीज आगे जाके सर्वाइव करेगी। और कस्टमर के लिए जो जिस चीज को सोच करके मैं यहाँ आया था, क्योंकि आई वॉज नेवर इन दिस बिजनेस कि मेरे को कुछ पैसा बनाना है, आई वॉज नेवर इन दिस बिजनेस टू मेक सम मनी, एक सोशल वर्क के तौर पे, लोगों की हेल्प करने के तौर पे मैं यहाँ आया था, तो मैं चाहता हूँ कि वही मोटिव हमेशा जिंदा रहे, वही मोटिव हमेशा रहे, और वो मोटिव जो है वो सभी की लाइफ में वेलबींग क्रिएट करे, गुडनेस लेके आए लाइफ में, और जो प्यार है कस्टमर्स का वो हमेशा बना रहे। Absolutely, Karthik. Your story is so motivational and so inspirational. And like you said, you know, ab zariya ban gaye. Your exams were delayed and you got time to research and actually, you know, go ahead and visit. Wo gaon mein jaake aapne actually dekha. And your only aim is to provide high quality and to help those people there. Just hats off to your story. It's extremely motivational. And I have checked out some products on Pahadwala and I will definitely order once we are done with the interview. So, you know, I think it's a great way of helping those people and a great motivation, you know, to not do the typical 9-to-5, but to help. So, you know, please tell me, like, kya hai is field ke baare mein jo aapko kick deta hai, you know, jo aapko aise achha mehsoos karata hai. You feel a sense of satisfaction. What is it? There are a lot of things actually that motivate me to do these things. One of the thing is that I told earlier that I want to always be around those Himalayas or around the nature. So mujhe bahar job karna nahi jana pade. So us wajah se bhi main un cheezon ki taraf laga hua hu. Aur uske saath saath jo logon ke beech mein jo pyar se create hota hai ki jo villagers hote hain wo aapko choti choti cheezon ke liye bahut zyada pyar dete hain aur aapko hamesha yaad rakhte hain. So that wellness I am creating in those villages, और उसके बदले में जो मेरे को वहां से प्यार मिलता है वो बहुत अच्छा लगता है. और employment की बात करें कि migration एक बहुत बड़ा topic है पहाड़ के लिए, जो कभी भी हिमालयस की बात आती है या फिर mountains की बात आती है, so migration is a very important topic that we all should discuss that. और उसके बारे में बात करने के लिए कि how to stop that migration, उसके लिए employment एक बहुत बड़ी चीज है कि we have to create employment. Even I don't want that I should be the only employed boy and everyone should work under me. I want that a number of people should start self-employment, because there are opportunities for self-employment. There are various things that I'm not working on that, and people should start working on that, because only one person can't act on various things. Yeah. I can be limited to some few products, and I can increase around 10 to 15 products in next 3 to 4 years, but that is not possible that I can cover all the products of the Himalayas. Right. So people should also start working on that. They should take steps to create self-employment and to create employment by those self-employment, because if one person will start that self-employment, he can give employment to a lot of persons. Right. And that also motivates a lot of people, because एक चीज ऐसी है पहाड़ में कि लोग डरते बहुत हैं चीजों को करने में, बिकॉज पीपल आर वेरी सिंपल और उनको बाहर की दुनिया का इतना पता नहीं है, तो वो स्टेप्स लेने में डरते हैं. दे थिंक दैट देयर लाइफ शुड बी लिमिटेड टू लाइक दिस, दैट दे आर गेटिंग 4 चपातीज इन द नाइट एंड 1 ग्लास ऑफ मिल्क एंड दैट इज ऑल अबाउट द लाइफ. सो उनको करेज लाने की उनके अंदर जरूरत है. सो व्हेन दे सी दैट समवेयर सम गाय नियर बाय अस इज डूइंग दीस थिंग्स, ही हैव started a company and is growing like this, so they also get some motivation from this and they are also willing to start. Actually, many of my friends, many of my neighbor who were not working, who were unemployed, now they are also willing to sell those products. Like they said that we also want to grow some organic things, and can you please just start selling these products on your platform? Okay, great, wonderful. And I'm sure that makes you feel really good, because, you know, thanks to your efforts and your initiative, so many people today are, you know, helping out in this whole venture, and they're also not unemployed anymore. So I think that really is very wonderful. So one thing I would like to tell that I just don't want to get stuck with
only the food products. I'm also planning for the woolen products. I'm also planning for the calf, because these are also the important things that can create employment in mountains. Right. And even in my stickers, or my labels, I had given a job to a local artist who had made paintings. When you will see my stickers, mm-hmm. there is mentioned a painting. There is a painting in that design. All the paintings are handmade. Like, he made that on a canvas, and I just scanned that and just did some work on Photoshop and painted that on stickers. Wow. So all the labels right now on your products are made by this gentleman. They're all hand-painted. Okay. Even I had mentioned the name of that artist. Okay. So that if people can identify that artist, main chahta hoon ki जो आर्टिस्ट हैं उनका भी नाम कहीं ना कहीं सामने आए, कि अगर उन्होंने इतनी अच्छी चीजें बनाई हुई है तो देयर शुड बी नथिंग लाइक कि ये केवल पहाड़ वाला का है, आर्टिस्ट का नाम भी साथ में आना चाहिए, इसलिए हमने आर्टिस्ट का नाम भी नीचे से मेंशन किया हुआ है। हाँ, ओके, तो उनको भी उनका रिकॉग्निशन मिले और हार्डवर्क के लिए अप्रिशिएट हो, बहुत ही अच्छी बात है। आई एम श्योर आवर व्यूअर्स विल डेफिनेटली टेक नोट ऑफ दैट। सो कार्तिक, आपने मेंशन किया लाइक व्हेन यू स्टार्टेड यू नो देयर वर सर्टेन प्रॉब्लम्स, but is there anything more you would like to add, ki aur kya badhaein thi, what were the barriers and challenges, and you know, how did you manage to overcome or get past them? Badhaein to bahut thi, there were a lot of challenges, like transportation is the biggest problem, right? That how can we transport something from a remote village to a city? Okay. So speed of transportation also matter, and also the packaging material, like there is no shop of packaging in the radius of 100 kilometers of my region. Wow. So I have to bought that from Delhi or some other place, and that take a lot of money and also a lot of effort to bring those things to us. Yeah. So packaging was a problem, transportation was a problem, and the third problem was marketing, that how can I market those things from a remote village to the customers that are living in metropolitan cities or cities. Correct. So, उसके लिए मैंने अलग अलग तरीके से काम करना शुरू किया. फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने अपने पैकेजिंग पे काम किया, और पैकेजिंग के लिए मैंने मटेरियल मंगाया और देखा कि ये फूड ग्रेड मटेरियल है और पैकेजिंग इज इंटैक्ट और ये बहुत अच्छे से लोगों के पास चली जा रही है. स्टार्टिंग आई नेवर यूज लेबल्स, मैंने केवल सिंपल तरीके से शुरुआत किया कि मैं पर्सनल पार्सल भेजता था. फिर जब वो प्रॉब्लम मेरी सॉल्व हुई, देन आई स्टार्टेड वर्किंग ऑन ट्रांसपोर्ट, कौन कौन सी ट्रांसपोर्ट एजेंसीज हैं, व्हाट आर द मोड्स ऑफ कुरियर, कितनी कॉस्टिंग आती है, हाउ टू कट द कॉस्ट, और उसके अलावा कि अगर कोई हैवी मटेरियल है तो उसको कैसे भेजना है. तो उस टाइम पे मैं ये करता हूँ कि जो छोटे मटेरियल होते हैं जिनमें जिनका वेट 4 to 5 kg के अराउंड होता है या फिर इससे थोड़ा सा ज्यादा होता है, तो उनको मैं कुरियर से भेजने की कोशिश करता हूँ. और इफ देयर इज समथिंग दैट इज बिगर देन 10 kg, देन आई वुड लाइक टू डू ट्रांसपोर्ट. I would like to send it through transport agencies because they are very cheaper. They are around 25 rupees per kg. Okay. And the courier cost is around 60 rupees for Delhi NCR and some regions nearby, and 100 rupees per kg for the rest of India. Okay. So and we never take the full courier charge from the customer. Yeah. The policy is that we bear 1/3 courier charge on us. Okay. And 2/3 on the customer, and that surely reduce our profit, but I don't want to generate more profit. I just want to explore more and more places. I want to expand my business to the more customers. So this time pe hum isi tarike se kaam kar rahe hain, aur quality ke liye kabhi bhi hum pareshan nahi the, because quality products hamare wahan hamesha se the, ethics logon ke acche the, aur khane ki cheezon ka taste hamesha maine feel kiya tha ki maine Delhi se graduation kari thi, to same cheez main ghar pe khata tha और सेम चीज में वहां खाता था, चाहे मैं वहां अपने किसी रिलेटिव के घर में खाता था या फिर किसी रेस्टोरेंट वगैरह में खाता था और यहाँ खाता था, तो द टेस्ट वाज वेरी मच डिफरेंट. वो केवल मटेरियल की वजह से टेस्ट डिफरेंट था. और सेम थिंग अगर किसी ने मुझसे यहाँ से मंगाई भी है और फिर मैं उसके घर पे ले गया और उसने बनाई है, तो टेस्ट फिर भी पहाड़ जैसा रहता था, कि वो जगह का असर नहीं था, वो प्रोडक्ट का असर था. Right. तो वो वहां से मुझे वैल्यू पता लगी, मैंने समझना शुरू किया कि नहीं, कोई चीज है. एंड व्हेन आई स्टार्टेड इन्वेस्टिगेटिंग, तो मेरे को पता लगा कि साइंस की जो एक सीधी सी चीज है कि हमारा कोई भी फ्री होता है,
वो मिनरल से बनता है, वाटर से बनता है, सनलाइट से बनता है, एटमॉस्फेयर से बनता है और सॉइल से, इन्हीं चीजों से मिलकर एक पेड़ बनता है, इन्हीं से उनको मिनरल्स बनते हैं। तो सॉइल हमारे वहाँ की बहुत अच्छी थी, उसपे कभी भी केमिकल यूज नहीं हुआ था, एटमॉस्फेयर बिल्कुल प्रिस्टीन एटमॉस्फेयर, वाटर इज वेरी मिनरल रिच और सनलाइट बिल्कुल प्रॉपर रहती थी। तो फिर ये सब चीजों से मिलके प्रोडक्ट भी बहुत अच्छा तैयार होता। तो उन चीजों में नेचर ने मेरी बहुत हेल्प करी है, सो आई एम वेरी थैंकफुल एंड आई एम ऑल्सो वेरी लकी दैट आई एम लिविंग इन दिस रीजन। एब्सोल्युटली, आपकी बातों से ऐसे लगता है उधर आना चाहिए, और इतनी सुंदर पहाड़ बोलते ही पहाड़ की बात ही कुछ अलग होती है, दी एयर इज डिफरेंट, द पीपल आर सिंपल एंड एवरीथिंग इज जस्ट सो नाइस अबाउट द माउंटेन्स। सो ये नाम भी आपने एकदम अच्छे से रखा है, पहाड़ वाला, सो डेफिनेटली इज अ वेरी एप्ट नेम। तो वेयर डू यू सी पहाड़ वाला इन द नियर फ्यूचर, लाइक आपके गोल्स क्या है पहाड़ वाला के लिए? I just want to take it to more and more cities so that those people who don't want to give courier charges or who don't want to invest on courier or transport charges or जिनके पास इतना समय नहीं है कि वो 4-5 to 6 days वेट करें प्रोडक्ट के लिए, कई लोगों को होता है कि उन्हें जरूरी चाहिए होता है, तो I want to create some stores in those cities. और मैं नहीं चाहता कि मैं अपने ही stores डालूं, मैं चाहता हूँ कि वहां पर जो रहने वाले लोग हैं वो जिस तरीके से अपने स्टोर खोलते हैं वैसे ही खोलें, और वो पहाड़ वाला का नाम दें या फिर पहाड़ वाला का नाम अगर नहीं भी दें, एक फ्रेंचाइज की तरह नहीं भी दें, तो वो कम से कम हमारे प्रोडक्ट को वहाँ पे जगह दें ताकि जो कस्टमर्स इंटरेस्टेड हैं उन्हें जगह मिले। और शेयर्ड अर्निंग में हमेशा मैं काम करने की सोचता हूँ कि फार्मर को भी अर्निंग हो, मुझे भी अर्निंग हो, जो ट्रांसपोर्ट वाले हैं उन्हें भी अर्निंग हो, जो स्टोर खोल के जो अपनी दुकान चला रहे हैं उनको भी अर्निंग होनी चाहिए। तो इस तरीके से प्रोडक्ट जाए और एक अफोर्डेबल प्राइस में कस्टमर के पास पहुंचे। और मैं हमेशा प्राइस, मेरी उम्मीद रहती है कि मैं किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से अपने प्राइस हमेशा कम रखूं, और कोइंसिडेंटली मैं आज भी जब चेक करता हूं तो मेरे प्राइजेस, जितने भी मेरे प्रोडक्ट हैं वो प्राइजेस कोई भी प्लेटफॉर्म ऑनलाइन इस समय नेट पर है उससे सबसे कम है। वाओ, ओके ओके, आई वाज अबाउट टू से आपके काफी रीजनेबल प्राइसेस हैं, मैंने भी देखे हैं, सो दैट्स ग्रेट दैट आपके सबसे कम प्राइसेस है, एंड वी ओनली होप ऑल द बेस्ट दैट यू कैन टेक योर प्रोडक्ट्स टू मोर एंड मोर सिटीज। आपने जब से शुरू किया तब से लेकर अब तक, ये वेंचर ने आपको किस तरीके से बदला है? What changes has it brought about to you? मेरा नजरिया बहुत ज्यादा इस वेंचर ने बदला है कि पहले मुझे ये लगता था शुरुआत में, एक पहली चीज कि बिजनेस करना बहुत गलत चीज होती है, ये हमारे दिमाग में था पहले से कि बिजनेस करना एक बहुत रिस्की चीज है और एक ऐसी चीज है कि आदमी इसमें ग्रीडी बन जाता है। लेकिन मैंने ये फील किया कि जरूरी नहीं है कि ग्रीड आए, अगर आप बिजनेस को एथिक्स के साथ करते हैं, बिल्कुल स्टिक रहते हैं अपने एथिक्स पे और लोगों के साथ मिलके काम करते हैं, और आपकी अगर विजन ये है कि हमारी हमेशा शेयर्ड अर्निंग होनी चाहिए, आप ये ना सोचें कि मैं ही सबसे ज्यादा पैसे वाला बन जाऊं, मैं ही मिलेनियर, मैं ही बिलेनियर बन जाऊं, आपको बस एक खुश रहने लायक पैसा आपके पास आए और आप ये सोचें कि आपके साथ साथ जो लोग हैं उनके जीवन में भी इससे बदलाव आए, कि अगर वो गरीब है तो वो कम से कम जो पॉवर्टी की लाइन है उससे ऊपर आए, वो जो किसान है वो ऊपर आए। तो आप अगर इस ड्रीम के साथ काम करते हैं तो इतनी हैप्पीनेस जनरेट होती है इससे कि आप दिन भर बिल्कुल एनर्जी से भरे हुए रहते हैं कि आज मुझे यहाँ से अगर 350 किलोमीटर ड्राइव करना होता है और वो ऐसी जगह है जहाँ पर 4-wheeler नहीं जा सकता, तो मैं 2-wheeler से वहां पर जाता हूँ और 350 किलोमीटर हिल्स में बिल्कुल कवर करता हूँ और फिर भी जाके एनर्जेटिक रहता हूँ, उसके बाद एक मीटिंग अटेंड करता हूँ और फिर रात को देर से सोने के बाद सुबह जल्दी भी उठता हूँ। तो ये कि ये सब एनर्जी है जो यहाँ से लोगों के प्यार से और लोगों के इमोशन से मिलती है, और आपको अपने काम के करने के ढंग पर भी ये डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से काम करते हैं। अगर आप खुशी खुशी उस काम को करते हैं तो बिल्कुल बर्डन आपके ऊपर नहीं आता है, जब तक कि और बस आपको शुरुआत में सोसाइटी कुछ बातों को इग्नोर करना होगा, क्योंकि वो हमेशा सोसाइटी का प्रेशर शुरुआत में रहता है कि लोग बहुत ज्यादा बातें बोलते हैं उस बारे में। मेरे लिए भी कहा था कि यू जस्ट स्किप योर प्रिपरेशन, और आपने हार मान ली उस चीज से, आपका एग्जाम आने वाला था, आप कर सकते थे और आपने ये पल्सेस बेचना और ये सब करना शुरू कर दिया है, आप गांव-गांव जा रहे हैं, आपको भी किसी अच्छे देश में हो सकते थे, अच्छे से आप चीजों को करते थे। लेकिन मेरे को उस चीज का कोई गम नहीं है अभी भी, और बिल्कुल भी पछतावा नहीं है उस चीज का, क्योंकि ये मेरी हॉबी थी। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही प्लस पॉइंट रहा कि जो चीज मुझे अच्छी लगती थी वो चीज मैं कर रहा हूँ, तो इसीलिए मैं बहुत ज्यादा खुश रहता हूँ इस चीज के लिए, बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहता हूँ, किसी को बातें बतानी होती है, आपसे मेरा इंटरेक्शन हो रहा है, किसी का भी मुझे फोन आता है, तो मैं बहुत खुश रहता हूँ कि मेरे को अपनी जगह की बातों के बारे में
लोगों को बताने का मौका मिलता है। Absolutely. तो ये चीज एक बहुत चीज इसने बदलाव लाया है कि मैं लोगों से बातें, मैं इंट्रोवर्ट भी था बहुत ज्यादा पहले, क्योंकि पढ़ाई के टाइम पे आपके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर रहता है, आप सोचते हैं कि आप बाहर कम ही कम इंटरेक्ट करें तो ज्यादा अच्छा है, आप अपनी किताबों पर इंडल्ज रहें, और सेम कॉलेज टाइम पे भी रहता है काफी प्रेशर। तो मैं इंट्रोवर्ट से एक्सट्रोवर्ट बना हूं, मैं लोगों को बातें बताना पसंद करता हूं। इवन कई सारे लोकल न्यूज चैनल हैं जो मेरे को एंकरिंग के लिए इनवाइट करते हैं कि आप किसी गांव में जाना है, आप हमारा माइक लेके जाइए और उनसे प्रॉब्लम्स पूछ के लानी है। तो मैं वो फ्रीलांसिंग भी उनके लिए करता हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट वो चीज मैं उनके लिए करता हूँ, क्योंकि वो भी मेरी हॉबी है कि अगर मुझे गांव में जाना ही है, लोगों से पता करना है उनकी क्रॉप्स के बारे में, सो आई कैन ऑल्सो डू दीज थिंग्स, बिकॉज वो चीजें भी वेलबींग क्रिएट करती हैं प्लेटफॉर्म पे, लोगों की समस्याएं जो आती हैं तो वो चीज कर सकते हैं। और अभी हमारी यंग एज है, तो इस यंग एज में हम बिल्कुल इन कामों को ज्यादा अच्छे से कर सकते हैं, बिकॉज आई डोंट नो व्हेन आई विल बी ऑफ 40, मेरे अंदर सेम अमाउंट ऑफ एनर्जी होगी, मैं इतनी जगह जा पाऊंगा। तो अगर यंग एज में करने का ये सौभाग्य मिला है तो हमको बिल्कुल पूरी एनर्जी के साथ इस चीज को करना चाहिए। और जैसे कितने भी मेरे ऐसे यूथ हैं, मैं उनको बोलूंगा कि बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं है। अगर आप बिजनेस का स्टेप उठाते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये देखना होगा इज दैट थिंग इज इन योर इंटरेस्ट जोन। अगर आप इंटरेस्ट जोन में है तो बिल्कुल आपको उस चीज को परस्यू करना चाहिए, आपको अच्छा लगता है वो चीज तो आप उसको करेंगे और करते हुए खुश भी रहेंगे, भले ही आपकी अर्निंग शुरुआत में कम आएगी, लेकिन अगर आपका इंटरेस्ट है तो वो अर्निंग आपको जितना आप सोच सकते हैं, जितना आप रियलिटी में कमा सकते थे, उससे भी कहीं कई टाइम्स आप ज्यादा कमा सकते हैं, क्योंकि वो आपके इंटरेस्ट जोन में है, आपका माइंड जितना रिलैक्स रहता है उतना ही अच्छे से आप काम करते हैं। एब्सोल्युटली, और ये बहुत ही नोबल थॉट है आपका। यू सेड यू नो यू डिडंट थिंक अबाउट बिकमिंग मिलियनेयर बिलियनेयर, यू जस्ट थिंकिंग अबाउट डूइंग समथिंग गुड फॉर द पीपल, और आपको बहुत सपोर्ट भी मिला सबका। सो आई थिंक यू नो ये बहुत ही अच्छी बात है, एंड योर थॉट्स आर इंडीड वेरी नोबल। तो आपने ऑलरेडी हमसे शेयर किया यूथ को क्या बोलना है, लेकिन वी वुड लाइक टू हियर मोर सम वर्ड्स ऑफ विजडम या सम एडवाइस, आप उनको क्या देना चाहेंगे बिसाइड्स व्हाट यू जस्ट सेड, आप और कुछ शेयर करना चाहेंगे टू द अपकमिंग एंटरप्रेन्योर्स, क्या बोलना चाहेंगे? मैं सबसे पहले ये बोलना चाहूंगा, जो भी लोग प्रिपरेशन करते हैं या फिर जो लोग इस एज में है या फिर वो मेरी एज में है या फिर वो लाइफ की किसी भी एज में है, तो आदमी किसी भी चीज से स्किप करने की सोचता है जब उसके ऊपर प्रेशर आने लगता है उस चीज का, जब वो लाइफ से खुश नहीं होता, भले ही वो काफी अच्छी अर्निंग कर रहा है लेकिन हो सकता है कि वो उस चीज से खुश नहीं है। तो आपको लाइफ का गोल आपकी हमेशा हैप्पीनेस होना चाहिए, आप कभी भी मनी के लिए उस चीज को ना करें। अगर आपको किसी चीज को करने से हैप्पीनेस मिलती है, अगर आपको आप एंकरिंग कर रहे हैं आपको एंकरिंग करने से हैप्पीनेस मिलती है तो आपको एंकरिंग करना चाहिए। मेरे को अगर फार्मिंग करने से हेल्प मिलती है, मेरे माइंड को हैप्पीनेस मिलती है तो मुझे फार्मिंग करनी चाहिए। तो आपको अपने हैप्पीनेस की जो मोड ऑफ हैप्पीनेस है आपका, उसको तलाश करने की जरूरत है, और आप फिर उसके बाद आप डिसाइड करें कि अगर आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, कि आप चाहते हैं कि आप खुद से स्टेप उठाना चाहते हैं, तो सबसे पहले खुद को स्ट्रांग करिए। स्ट्रांग करने के लिए आप कई सारे मीडियम का यूज कर सकते हैं, जिसमें कि आपकी आप फिजिकली स्ट्रांग भी कर सकते हैं कि आप, मैं मेरी जो प्रैक्टिसेस थी, मैंने इससे पहले रनिंग करना शुरू किया, मैं बीच बीच में बहुत ही रिग्रस रनिंग करता हूँ अपने स्टेमिना को बढ़ाने के लिए और अपने माइंड को कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि रनिंग में क्या होता है कि आपका ऑक्सीजन लेवल जब बिल्कुल डाउन होने लग जाता है और आप थक जाते हैं, तो वो एक थ्रेशोल्ड पॉइंट आपका आता है जिसके बाद अगर आप दौड़ गए 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर और, तो इसका मतलब आपका माइंड स्ट्रांग होता जा रहा है, आपकी बॉडी भी स्ट्रांग हो रही है। तो वो सारी चीजें आपको और चीजों में भी हेल्प करती हैं। सेम चीज मेडिटेशन के साथ है कि अगर आप मेडिटेशन 20 मिनट करते हैं और आपके माइंड ने आपको इतना स्ट्रांग बनाया कि आप ज्यादा करते हैं, तो आप इन चीजों की हेल्प लेना बहुत जरूरी है। ये एक तरीके से कैटलिस्ट है जो आपको इन चीजों में हेल्प करते हैं, और कभी कभी हम इन चीजों को इग्नोर कर देते हैं, और इन चीजों को इग्नोर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, बिकॉज मैन इज ए सोशल एनिमल, हम बिल्कुल एक सोशल एनिमल है और ये सोशल चीजें हमारे साथ होती ही होती है। तो साइकोलॉजिकली खुद को स्ट्रांग करना बहुत जरूरी है किसी भी चीज को शुरू करने से पहले। अगर हम इस चीज को इग्नोर कर देंगे, हम केवल इस फैक्ट में जाएंगे व्हाट शुड बी द प्रॉफिट, कितना एक्सपेंशन होना चाहिए, कितना जल्दी मैं मिलियनेयर बन जाऊंगा, तो प्रेशर आना शुरू हो जाएगा। इसलिए आपको साइकोलॉजी पे ध्यान देना बहुत जरूरी है कि आपको खुद को पहले प्रिपेयर करें। लाइक हम किसी एग्जाम्स को एग्जाम को देने जाते हैं तो हम सबसे पहले खुद को तैयार करते हैं एग्जाम के लिए, कि हमें पढ़ाई कर लेनी है, मेंटली स्ट्रांग है कि हाँ कॉन्फिडेंस हमारे अंदर है कि अब हम कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले ये सब चीजें किए कि मेंटली खुद को स्ट्रांग करिए, उसके बाद मेंटली स्ट्रांग करने के बाद आप उस फील्ड में उतरिए। फील्ड में उतरने के बाद सबसे पहले आपको फील्ड में प्रैक्टिकली चीजें शुरू करने से पहले रिसर्च की जरूरत है। आप 2 से 3 मंथ अगर आप फूड की इंडस्ट्री में आना चाहते हैं तो उस पर रिसर्च करिए, स्टील इंडस्ट्री में जाना चाहते हैं स्टील में, अगर आप कोई वर्कशॉप ओपन करना चाहते हैं तो उसमें उसमें आपको उसके ड्रॉबैक्स देखने को मिलेंगे, आपको उसके
जो बेनिफिट्स हैं वो जानने को मिलेंगे, जो रॉ मटेरियल आपको चाहिए कितना उसमें आप इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं वो चीजें जानने को मिलेंगी। तो आप एक प्रॉब्लम्स को नोट्स के फॉर्म में, आप इसको एक स्टडी के फॉर्म में लीजिए, क्योंकि एक आदमी ने नॉलेज गेन करी है, उसने पढ़ाई करी है, तो स्कूल्स में या फिर कभी भी हमको नोट्स सिखाए जाते हैं तो वो नोट्स आज ही के लिए काम आते हैं कि हमको नोट्स हमेशा बनाने चाहिए लाइफ में, ताकि वो चीजें हमेशा आपके सामने रहें, ये ड्रॉबैक्स थे और ये चीजें इसकी प्रॉफिट थी और मेरे को एक एक करके हर ड्रॉबैक को दूर करना है। मेरे जो मेंटर रहे थे वो मेरे ब्रदर हैं, जो मेरे ब्रदर हैं, मेरे क्लोज रिलेटिव भी हैं, वो तो उन्होंने बहुत ही प्रेस्टिजियस कॉलेज से MBA किया हुआ है, और कोइंसिडेंटली वो मुझसे हमेशा बातें करते रहते थे इन चीजों पे। तो मैंने जब ये शुरू किया सो आई वाज इन कॉन्टेक्ट विद हिम, तो उन्होंने मेरे को ये बहुत सारी चीजें सिखाई कि फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू थिंक अबाउट द कस्टमर सेंट्रिक विजन। आपको ये नहीं सोच देखना है कि आप क्या कर लेंगे, आप बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन आपको करना उस जोन में है जिस जोन में कस्टमर चाहता है। तो योर विजन शुड बी अराउंड द कस्टमर, कस्टमर क्या चाहता है, बाजार को जाने। आप ये नहीं कि आप पन्नी में पैक करके कैसे भी कस्टमर को दे सकते हैं, हो सकता है कस्टमर चाहता है कि नहीं मुझे पैक मटेरियल मिलेगा, मिले भले ही 20 रुपीज प्राइस बढ़े हो, तो आप उस पर काम कर सकते हैं। सो यू शुड आइडेंटिफाई, यू शुड रिसर्च अबाउट दोस थिंग्स दैट व्हाट इज द नीड ऑफ द कस्टमर, उसके बाद ही आप चीजों को आगे लेके जाएं। और शुरुआत में प्रॉब्लम्स आएंगी, उनको इग्नोर करें, शुरुआत में ये सोच के ना जाएंगे आपको प्रॉफिट ही करना है। यू हैव टू वर्क विदाउट प्रॉफिट फॉर फर्स्ट 4 to 5 months, और उसके बाद फिर प्रॉफिट आना शुरू होगा और फिर वो आता ही जाएगा कंटिन्यूअसली, क्योंकि नंबर ऑफ कस्टमर बढ़ते जाएंगे और प्रॉफिट भी फिर इंक्रीज होता ही जाता है। Great, wow, those are some amazing words indeed, Karthik. And like you started running, meditation, ये तो आज की generation के लिए सबको ही it's very very essential that we do that to remain calm and composed so we can think properly. So thank you very much for sharing those words, and you know, thank you so much for coming on the KYE platform and speaking with us. हमसे बहुत सारी बातें करने के लिए और बहुत अच्छे से समझाने के लिए what Pahad Wala is all about. And it was really nice speaking with you. And we wish Pahad Wala all the best for the future. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके. Thank you so much. और आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने प्लेटफॉर्म पे मेरे को बुलाया और इतनी सारी बातें करने का मेरे को मौका मिला, और इससे कई सारे लोगों की लाइफ में कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे, भले ही किसी की लाइफ में माइनर चेंजेस आए, किसी की लाइफ में मेजर चेंजेस आए, बट द एफर्ट शुड बी दैट वी शुड क्रिएट इवन अ लिटिल चैलेंज, लिटिल चेंज इन समवन्स लाइफ। तो कोई भी छोटा चेंज आए, बड़ा चेंज आए, लेकिन चेंज आना चाहिए किसी की लाइफ में, और द चेंज शुड बी अ पॉजिटिव चेंज। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद दैट यू इन्वाइटेड मी ऑन योर प्लेटफॉर्म एंड गिवन मी अ चांस टू represent my thoughts on your platform. That was a very nice talking with you. Yes, it was very nice speaking with you too, and thank you so much, Karthik. Take care. Thank you.